अपने शहर और आसपास की खबरें पाने के लिए हमारे न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटी वाले बटन को दबाएं। बुधवार रात हुई भारी बारिश से बद्दी के दुकानदारों का भारी नुकसान हुआ है। बद्दी बाजार में स्थित गुप्ता जनरल स्टोर, अनिल कम्युनिकेशन और जिंदल क्लास होत में पानी घुसने से लाखों रुपए का नुकसान हुआ है। उधर व्यापार मंडल के प्रधान प्रवीण कौशल ने कहा है कि यह सब नगर परिषद बद्दी की लापरवाही के कारण हुआ है। क्या हुआ ये रात, कैसे घुसा आपकी कदों में पानी? सारा पानी तो इधर से जाता, उधर ऊंचा है। इधर रोड का पानी आ रहा है जी सारा, ना कोई नाली ना कोई पानी की निकासी हैगी। जाते सीवरेज बनी उस टाइम के बाद ही नालियाँ बंद हैगी। किसी ने दोबारा नाली नहीं बनाई कमेटी वाले ने, किसी ने तीसरी दफ़ा चांस हुआ ये सारे। उससे पहले इससे भी ज़्यादा मोटा नुकसान था। आज तो चलो फिर भी थोड़ा ठीक है, उससे पहले ज़्यादा नुकसान हुआ। तो आपने पहले कभी प्रशासन से मांग नहीं रखी नालियाँ बनाने की? प्रशासन से अभी तक कोई मांग नहीं रखी, बल्कि जो भी कहा अपना प्रधान वगैरह एक दो दफ़ा बोला है हमने, लेकिन कोई सुनवाई नहीं है। हमारे साथ नगर व्यापार मंडल के प्रधान प्रवीण कौशल जी हैं। आपका क्या कहना है जो दुकानों में रात पानी घुसा है? ये सारी लापरवाही है जो है नगर परिषद की है। ये हर साल हमारे साथ ऐसे ही होता है। हम हर साल उनको बोल देते हैं कि ये रोड है, समतल नहीं है, ये कहीं से ऊपर है कहीं से नीचे है, बना हुआ है। नालियाँ पूरी तरह चौक रहती हैं, नाली बराबर की पूरी सफाई नहीं होती है। जो नालियों में पानी है, जो BVND है उन्होंने वो बनाया, सीवरेज भी बनाई है, उसमें पानी तो ऊपर जाता है, लेकिन जब बारिश का पानी आता है उसमें ओवरफ्लो होकर दुकानों में घुस जाता है। उसका जो है उसका समाधान BVND और नगर परिषद को करना पड़ेगा। एनकाउंटर में बद्दी से सचिन बैंसल की रिपोर्ट।